यह वीडियो देखकर आपका दिल दहल जाएगा। दरअसल हुआ यूं कि यह हिरन का बच्चा तालाब पार कर उस पार जाना चाहता। तभी अचानक भयानक मगरमच्छ की नजर इस मासूम बच्चे पर पड़ती है, जो खाने के लिए बहुत तेजी से आगे बढ़ने लगता है। और बच्चे पर मुसीबत आता देख यह माँ भयानक मगरमच्छ के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। मासूम बच्चा बहुत ही सावधानी पूर्वक तालाब को पार कर जाता है, लेकिन बेचारी माँ मगरमच्छ का शिकार हो जाती है। अपने जान पर खेलकर जान बचाने वाली साहसी माँ की आत्मा के लिए कमेंट में ओम शांति लिखना न भूलें।